दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Realme C17 मोबाइल के ईयर स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। दोस्तों सबसे पहले इसका बैक ढक्कन खोल ले। बैक ढक्कन खोलने का तरीका आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो इस लिंक पर क्लिक करें तो उसमें आपको तरीका बताया कि किस तरह आपने इसका बैक ढक्कन खोलना है। तो दोस्तों बिल्कुल उस तरह इसका बैक ढक्कन खोल ले और बैक ढक्कन खोलने के बाद इसके पेच खोल ले। पेज खोलने के बाद इसका सिम ट्रे निकाल ले और इसी सिम की जगह पर नाखून या चिमटी वगैरह घुसा के इसका ये कवर खोल ले। तो दोस्तों कवर खोलने के बाद सबसे पहले आपने इसकी बैटरी को डिस्कनेक्ट करना है और इसके बाद ये डिस्प्ले और चार्जिंग फ्लेक्स वाले जैक निकाल ले। तो दोस्तों अब इसका ये मेन बोर्ड मोबाइल के पैनल से निकाल ले और इसका एंटीना केबल भी ज़रूर निकाल ले। बोर्ड निकालने के बाद आप नीचे देख सकते हो ये इसका एयर स्पीकर है। तो हो सके इसको थोड़ा गर्म कर दे। अगर ये बिल्कुल ख़राब है तो आप जिस तरह भी निकाल सकते हो निकाल ले। अगर आप सही स्पीकर निकालना चाहते हो तो फिर इसको थोड़ा सा गर्म कर दे और इसको तरीके से निकाले, क्योंकि ये बहुत नाजुक होता है, बहुत जल्दी टूट जाता है। तो दोस्तों आपके एयर स्पीकर में आवाज़ अगर स्लो जा रही हो या आवाज़ पड़ रही हो और या बिल्कुल जा नहीं रही तो इस दौरान आपको ये तब्दील करना पड़ेगा। अगर इसमें स्लो हो तो इसको साफ़ कर दे, अगर सफाई से हो गया तो ठीक है, वरना इसको इसमें नया लगा ले। और इसकी स्क्रीन साइड से जो जाली लगी होती है जिसमें सुराख होते हैं, उस सुराखों को भी खोलना है, उसको भी साफ़ करना है, तो इससे इसकी आवाज़ तेज़ हो जाती है। तो दोस्तों इसके निकालने के बाद अगर इसमें गर्द वगैरह हो तो इसको साफ़ कर दे, अगर गर्द से ना हो तो फिर इसमें नया लगा ले। नया लगाने के बाद इसको इसमें फिट कर दे और इसमें दोबारा मेन बोर्ड को मोबाइल के पैनल में लगा ले। लेकिन बोर्ड को लगाने से पहले इसके जो जैक है या एंटीना केबल जो है वो इसके ऊपर आनी चाहिए, इसके नीचे नहीं आनी चाहिए। इसको लगाने के बाद दोस्तों बोर्ड को सही तरह से फिट करना है और इसके साथ ज़बरदस्ती नहीं करनी है, क्योंकि बहुत नाजुक होता है, ये बहुत जल्दी काम करना छोड़ जाता है। तो इसमें छोटे छोटे कंपोनेंट होते हैं, उसको भी ना तोड़ना नहीं है। तो दोस्तों उसको फिट करने के बाद इसमें एंटीना केबल लगा ले। एंटीना केबल लगाने के बाद इसके सारे जैक लगा ले, डिस्प्ले चार्जिंग फ्लेक्स वाले जैक, और सबसे आखिर में बैटरी को कनेक्ट करना है। बैटरी को कनेक्ट करने के बाद इस पर ये बैक कवर रख दे और इसको थोड़ा सा ज़ोर दे दे, सीधा रख कर थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये ख़ुद ब खुद फिट हो जाएगा। ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। जब ये इसी तरह फिट हो जाए, इसके सारे क्लिप बंद हो जाए, तब पर इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों आपने वही पेच लगाने हैं, दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने बड़े पेच लगा दिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। तो दोस्तों पेच लगाने के बाद इस पर चारों साइड से गम दे दे, सिलिकॉन वाला गम, और इस पर बैक कवर लगा ले और इस पर टेप या रबड़ बैंड वगैरह लगाकर इसको चिपका दे, तो ये सख्ती से लग जाएगा। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।